अच्छा, कुछ तकलीफ? एज ऑफ नाउ ऑल गुड। अच्छा, हाँ, अंडरस्टैंड। ब्रीद आउट, लूज, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, प्रॉपर। लूज, लूज। एज ऑफ नाउ कैसे लग रहे हैं? ऐसा लग रहा है भाई कि जैसे बॉडी से ऐसे कुछ ऊपर रखा हुआ था, वो अपने आप धीरे धीरे ऊपर उठ रहा है, हल्का हो रहा है। पीठ पे से ऐसा लग रहा है कि बहुत पहाड़ वाड़ जैसा पीछे था कुछ। अच्छा, पता नहीं चल रहा था, वो यूजुअल हो गया था, अभी हल्का लग रहा है एकदम। उड़ रहा है और हल्का हल्का ऊपर, बॉडी ना वेट को छोड़ के हल्का सा ऊपर ऐसा लग बॉडी टेंशन रिलीफ। एकदम। ब्रीद इन ब्रीद आउट चालू रखना है। हाँ, एकदम नॉर्मल। नाइस, मुझे डर लग रहा था इससे। आई नो। रेडी टू गो? देखो, अब थोड़ा टाइट रखा गर्दन में। लूज लूज। सॉरी, नहीं, नो प्रॉब्लम। लूज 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 लूज। एक सेकंड। हाँ, अब प्रॉपर है। क्या बात है भाई, एक नंबर, पूरा 36 डिग्री 360 360। भाई कितना घूम सकता है अपना भाई गर्दन, एक नंबर। मजा आया भाई, ऐसा हो सकता है क्या? क्या बात है, मतलब इतना भार लेके चल रहा था मैं। थैंक्स यार। मोस्ट वेलकम भाई। भाई ये कुछ जादू ही है भाई। और थोड़ा लूज रखना पड़ेगा। फोल्ड फोल्ड। स्ट्रेच आ रहा है, थोड़ा आ रहा है। नाउ हाँ हो गया। लूज, छोड़ दे। आने दे नीचे, आने दे आने दे आने दे। नीचे का हिस्सा सही ऐसा लग रहा है, क्या लग रहा है? नीचे का हिस्सा सही हो गया। अच्छा, सॉरी। लूज, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, आराम से आराम से। भाई सल्यूट है यार, एक नंबर। अब मुझे मेरा लग नहीं रहा है कि कोई बॉडी बचा हुआ है, बॉडी पार्ट बचा हुआ है कि खोलना चाहिए। अब खुल गया भाई, अब नहीं चाहिए मुझे कुछ।
बस भाई मैं बोल रहा हूँ कि कायरों की तरह घर में मत बैठो, अगर दर्द है तो इनके पास आओ, कायरों के डॉक्टर हैं बहुत मस्त है, मजा आ गया भाई कसम से यार। मैं मतलब इससे हट के भी बताना चाहूंगा कि मेरा जो ये बॉडी का जो है ना, ऐसा लग रहा है कि मैं हर डायमेंशन में घूम सकता हूँ अच्छे से। अच्छा। हाँ मैं वैसे गर्दन वाला अभी सिस्टम नहीं है दर्द वाला, यहाँ आके मेरा ऐसा हो जाता था पहले, स्टॉप हो जाता। हाँ तो फिर मुझे ऐसे घूमना पड़ता था, बॉडी को टिल्ट करना पड़ता था। अभी तुम्हारे सामने देखो, यहाँ से पीछे भी देखूंगा और कोई प्रॉब्लम नहीं। मुझे यही ज्यादा था शुरू शुरू में, तो उसको कम हो चुका था वो, पर वो आदत हो गई थी, तो मुझे लगा कि ऐसा ही होता है, गर्दन स्टिफ होता होगा क्योंकि स्पाइन से कनेक्टेड है। इलॉजिकल लॉजिक। हाँ मतलब जो हाँ, तुमको ठीक लगा लगता तुमने था, वो सोचा था वो ऐसा। सोचा था, पर यहाँ आके फ्री हुआ तो अब महसूस हो रहा है। इसके वजह से क्या हो रहा है ना कि बाकी चीजें भी हल्का लग रहा है, सर फेस पे भी इसका असर पड़ रहा है, ऐसे लग रहा है कि मतलब बॉडी स्ट्रेस ओवरऑल गायब अभी, खत्म ही हो चुका है ऐसा। स्ट्रेस तो खत्म हुआ ही है, प्लस हल्की हो गई है बॉडी। हल्की है मतलब अब उसको कैसे एक्सप्लेन करूंगा कि ऐसे Light- वजन में नहीं, लाइट। हाँ लाइट वेटेड फील कर रहा हूँ मैं, मतलब अब नाला डाक सकता हूँ मैं, ऐसा लग रहा अच्छा, जंप कर सकते हैं आराम से। है, इजीली फ्री हूँ मैं, ऐसा लग रहा है। थैंक यू फॉर काइंड वर्ड्स। थैंक यू भाई, थैंक यू सो मच। मतलब जैसे भी मतलब सही है, मजा आ गया, शब्द नहीं है मेरे पास बोलने के लिए, पर सच में रियली थैंक यू।